वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग भाइयों। ये गड्डी हम बहुत टाइम से ढूंढ रहे थे कि कोई अच्छी गड्डी मिल जाए, तो फाइनली हमने ये गड्डी सेलेक्ट करी है जिस पे थोड़ा खर्चा आएगा और एन अच्छे से काम होएगा इसका। और नंबर इसका देखो गाइस 29 मुझे इसका नंबर बहुत पसंद आया गाइस, इसलिए ये ले ली गाड़ी। ये देखो अंदर से देखो इसको, वाह देख के मन खुश होता है। बस बाहर से है जो इसकी कंडीशन कंडम हो रही है, बाकी हम इसको ओके कर देंगे, बिल्कुल दिखाते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।